अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू बाइक में पीके। आज हम जिन दो बाइक्स का आपस में कंपैरिजन करेंगे उनमें एक है बेनेली TNT 150i और दूसरा है रोडपिंस वीगो। दोनों बाइक्स अपनी जगह बहुत ज़बरदस्त बाइक्स हैं। बेनेली TNT 150i एक इटालियन बाइक है, जबकि जो रोडपिंस वीगो है वो एक चाइनीज़ बाइक है। तो जाहिर सी बात है, अब आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि बेनेली TNT 150i की क्वालिटी ज़्यादा बेहतर होगी बनिस्बत रोडपिंस वीगो के। वो तो है, लेकिन रोडपिंस वीगो भी गया गुजरा बाइक नहीं है। उसके अलावा आज के कंपैरिजन में मैं इन दोनों बाइक्स की क्वालिटी, इसकी स्पेसिफिकेशंस, उसके अलावा इन दोनों बाइक्स के जो डिफरेंट फीचर्स हैं उनको भी कंपेयर करेंगे। और उसके अलावा इन दोनों बाइक्स की जो लेटेस्ट प्राइजेस चल रही हैं वो भी इंशाल्लाह मैं आज आपको बताऊंगा कि 2020 के अंदर इन दोनों बाइक्स की जो प्राइजेस हैं वो क्या चल रही हैं। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए अपनी बाइक की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बेनेली से स्टार्ट करते हैं। तो बेनेली का जो मीटर है वो ओवरऑल डिजिटल मीटर है। इसके मीटर के अंदर RPM, स्पीडोमीटर, फ्यूल गेज, ट्रिप मीटर, टैकोमीटर और गेन इंडिकेटर ये सब कुछ अवेलेबल है। उसके अलावा अगर असेंबलीज की बात कर लें तो राइट साइड के ऊपर किल स्विच, हेडलाइट ऑन ऑफ और सेल्फ स्टार्ट इसके अंदर आपको राइट साइड में मिलेगा। लेफ्ट साइड के ऊपर हेडलाइट हाई लो, उसके अलावा डिपर, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट और हॉर्न ये सब कुछ बाइक के अंदर लेफ्ट साइड पर अवेलेबल है। और बाइक का आप हैंडल बार देख सकते हैं, बाइक के एक स्टाइलिश हैंडल बार बनाया गया। इसके अलावा वीगो की बात कर ली जाए तो वीगो का जो मीटर है उसके अंदर आपको RPM मीटर एनालॉग मिलेगा और उसके अलावा जो इसका स्पीडोमीटर है वो डिजिटल है। जो इसका डिजिटल मीटर है उसके अंदर आपको स्पीडोमीटर, फ्यूल गेज, ट्रिप मीटर, टैकोमीटर, गियर इंडिकेटर और ये सब कुछ आपको इस बाइक के अंदर मिलेगा। और उसके अलावा इसके अंदर इंडिकेशंस हैं न्यूट्रल की, हेडलाइट हाई लो की, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट की। और उसके बाद बाइक का आप जो स्विच है उसको देख सकते हैं। अगर आपने इसको हैंड लॉक करना है तो इसके स्विच से ही आप इसको हैंड लॉक भी कर सकते हैं। बाइक के असेंबलीज के अंदर राइट साइड के ऊपर किल स्विच है, हेडलाइट ऑन ऑफ और सेल्फ स्टार्ट बाइक के अंदर राइट साइड पर है। इसके अलावा बाइक के अंदर मॉडिफिकेशन थोड़ी सी हैं कि इसका मिरर चेंज है और बाइक का जो फ्रंट लीवर है, ब्रेक लीवर, वो भी चेंज है। और अगर हम इसकी लेफ्ट असेंबली पे चलें तो लेफ्ट असेंबली के अंदर भी इसके अंदर डिपर है, हेडलाइट हाई लो, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट, हॉर्न और उसके अलावा चौक अवेलेबल है। क्योंकि ये बाइक कार्बोरेटर बेस्ड है तो इसके अंदर चौक भी अवेलेबल है। और उसके अलावा बाइक के अंदर आफ्टर मार्केट क्लच लीवर है और इसके अंदर दूसरा मिरर लगा हुआ है आफ्टर मार्केट। अगर ब्रांड टी 150i की हम हेडलाइट की बात कर लें तो इसकी आप डिज़ाइन देख सकते हैं। बाइक का डिज़ाइन बहुत खूबसूरत बनाया गया है फ्रंट से। और इसके अंदर आपको एक हेलोजन बल्ब मिलेगा। इसके जो इंडिकेटर्स हैं वो LED इंडिकेटर्स हैं। बाइक के अंदर आप दो DRLs भी देख सकते हैं, इसके अंदर दो DRLs हैं। और उसके अलावा फ्रंट शॉक्स की बात कर लें तो बाइक के जो फ्रंट शॉक्स हैं वो इन्वर्टेड फॉक्स हैं। बाइक के फ्रंट शॉक्स, बाइक का जो फ्रंट टायर है वो 100/80 का फ्रंट टायर है। बाइक के अंदर आपको 18 इंच के अलॉयज़ मिलेंगे और फ्रंट जो इसकी डिस्क ब्रेक है वो डुअल पिस्टन डिस्क ब्रेक लगाई गई है इसके अंदर, जिसकी वजह से जो बाइक की स्टॉपिंग पावर है वो काफ़ी ज़बरदस्त हो जाती है। और अब अगर रोडपिंस वीगो की बात कर ली जाए तो इस बाइक के अंदर आपको एक फ्रंट फेंडर मिल जाएगा। उसके अलावा बाइक के अंदर जो हेडलाइट है उसका डिज़ाइन बहुत खूबसूरत बनाया गया है। और बाइक के अंदर आपको दो हेलोजन बल्ब मिलेंगे, एक हाई बीम और एक लो बीम। उसके अलावा पार्किंग बल्ब है। बाइक के जो इंडिकेटर्स हैं वो LED इंडिकेटर्स हैं। बाइक के जो फ्रंट शॉक्स हैं वो टेलीस्कोपिक फॉक्स हैं। उसके अलावा अगर आप बाइक के फ्रंट टायर की बात कर लें तो 90/90 का फ्रंट टायर है बाइक के अंदर। आपको बाइक के अंदर 18 इंच के अलॉयज़ मिलेंगे। और उसके अलावा अगर ब्रेकिंग में बात कर ली जाए तो इस बाइक के अंदर आपको डुअल पिस्टन डिस्क ब्रेक मिल जाएगी, जिसकी वजह से बाइक की जो स्टॉपिंग पावर है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। इसके बाद अगर बेनेली की बात कर ली जाए तो बेनेली का जो टैंक है वो अप्रॉक्सीमेटली 14 लीटर्स का टैंक है। और अगर आप इस बाइक की पेट्रोल एवरेज की बात कर लें तो ये बाइक आपको मिनिमम भी 40 तक एवरेज दे सकता है। क्योंकि KFI इंजन है तो इसी वजह से इससे आप 40 किलोमीटर पर लीटर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस बाइक की सीट काफ़ी सॉफ्ट और नरम सीट है और पिलियन के अलग सीट है और राइडर के लिए आपको अलग सीट मिलेगी। इसके बाद अगर वीगो की बात कर ली जाए तो जो वीगो का टैंक है वो 18 लीटर का टैंक है। 18 लीटर का इस बाइक का टैंक है और पेट्रोल एवरेज इसकी 30, मिनिमम 30 एवरेज है इस बाइक की। 30 से कम भी कई लोगों को देती है, वो फिर प्रॉपरली मेंटेन नहीं होता कई लोगों का। और मैक्सिमम इसकी 35 किलोमीटर पर लीटर तक एवरेज है। और उसके अलावा अगर इस बाइक की हम सीट की बात कर लें तो बाइक की सीट काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी सॉफ्ट सीट बनाई गई है इसकी। और इसकी सीट आप खुल भी जाती है नीचे से। इसके अलावा बाइक के अंदर आपको दो ग्रैब रिल्स भी मिल जाएंगी। इसके बाद अगर बेनेली की हम इंजन की बात कर लें तो इसका जो इंजन है वो 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर लिक्विड कूल्ड इंजन है। इस बाइक का इंजन एक EFI इंजन बनाया गया है, जिसकी वजह से ये बाइक एक तो पेट्रोल एवरेज आपको अच्छी देता है और उसके अलावा एक अच्छा इंजन है इसका। उसके अलावा बाइक की जो मैक्सिमम पावर है वो है 14 हॉर्स पावर। और इस बाइक के अंदर आपको जो कंप्रेशन रेशो मिलती है वो 9.2:1 की कंप्रेशन रेशो मिलती है।
बाइक का जो बोर है वो 57 mm है, स्ट्रोक बाइक का 58 mm है। और अगर आप इस बाइक की टॉप स्पीड की बात करें तो टॉप स्पीड में इस बाइक को मैंने अभी नेट पे देखे 135 तक, 130 से 135 तक मैक्सिमम इसकी टॉप स्पीड गई है। और ये बाइक इतना चला जाता है आराम से, क्योंकि इसकी पावर अच्छी है, पिक अच्छी है इस बाइक की। और अगर इस बाइक की ट्रांसमिशन की बात कर ली जाए तो बाइक के अंदर 5 गियर ट्रांसमिशन है और रिटर्न शिफ्ट है, पहला गियर आगे बाकी 4 गियर पीछे की तरफ। तो अब चलते हैं इस बाइक के साउंड टेस्ट की तरफ। अब अगर बाइक की बैक साइड पर आ जाएं तो आप इसका शॉक देख सकते हैं, बाइक के अंदर आपको सिंगल मोनोशॉक मिलेगा बैक साइड पर। उसके अलावा अगर बाइक की हम बैक टायर की बात कर लें तो इस बाइक का जो बैक टायर है वो 130/70 का बैक टायर है, 18 इंच के बाइक के अंदर अलॉयज़ हैं। और उसके अलावा बाइक के अंदर आपको रियर साइड पर एक सिंगल पिस्टन डिस्क ब्रेक मिल जाएगी, जिसकी वजह से बाइक के अंदर फ्रंट से और रियर से दोनों तरफ से इसकी ब्रेकिंग पावर बहुत ज़बरदस्त है। बाइक का सलेंसर काफ़ी ज़बरदस्त डिज़ाइन किया गया है और साउंड भी आपने सुना है, बाइक का साउंड भी कोई गया गुजराने साउंड नहीं है, एक अच्छा साउंड है इस बाइक का। और अब चलते हैं बाइक की बैकलाइट की तरफ। तो मैं इसकी आपको बैकलाइट दिखाता हूँ अब। तो बाइक की बैकलाइट आप देख सकते हैं, इसकी जो बैकलाइट है उसके अंदर आपको एलईडीज़ मिलेंगी और बैक पर इसकी जो इंडिकेटर्स हैं उनमें भी एलईडीज़ हैं। और उसके अलावा बैक से जो इसकी ओवरऑल शेप है वो भी एक अच्छी शेप बनाई गई है। और अगर इस बाइक के बैक मड गार्ड की बात करें तो हार्ड प्लास्टिक का बाइक के अंदर आपको बैक मड गार्ड मिलेगा। इसके बाद अगर वीगो की बात कर ली जाए तो वीगो का जो इंजन है वो 4 स्टॉक सिंगल स्टैंडर्ड एयर कूल्ड इंजन है। ये एक सिंगल ओवरहेड कैमशाफ्ट इंजन है जो कि वाइब्रेशंस कम प्रोड्यूस करता है। और उसके अलावा अगर आप इस बाइक की पिकअप की बात करें तो बाइक की पिकअप बहुत अच्छी है। और अगर आप इस बाइक की हॉर्स पावर की बात करें तो ये बाइक 12 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है। और इसके अलावा अगर बाइक की ट्रांसमिशन की बात कर ली जाए तो इस बाइक के अंदर आपको 5 गियर ट्रांसमिशन मिल जाएगी, पहला गियर आगे और बाकी 4 गियर बाइक के पीछे की तरफ लगेंगे, मतलब बाइक के अंदर रिटर्न शिफ्ट है। उसके अलावा बाइक की अगर आप टॉप स्पीड की बात करें तो टॉप स्पीड में मैंने तो जो इसको भगाया है वो 108 तक भगाया है। तो 108 तक तो इसकी बाइक टॉप स्पीड की इस बाइक की टॉप स्पीड है चौथे गियर में। पांचवें गियर में इस बाइक की टॉप स्पीड आप कह सकते हैं 125 तक, 125 से 30 तक मेरे ख्याल में चला जाता होगा। वैसे 120 तक तो आराम से जाता है, लेकिन 120 से ऊपर का कुछ कह नहीं सकते। बहरहाल इस बाइक की जो पिकअप है वो काफ़ी अच्छी पिकअप है इसकी। तो अब चलते हैं इस बाइक के साउंड की तरफ। अब अगर वीगो की बैक साइड पर आ जाएं तो इस बाइक के रिट्रैक्टेबल फुट पैक्स हैं और उसके अलावा बाइक के अंदर जो बैक शॉक्स हैं वो एडजस्टेबल स्विंग आर्म बैक शॉक्स हैं बाइक के अंदर, जिनको नाइट्रोजन गैस फील्ड शॉक्स कहते हैं। बाइक के अंदर आपको हाफ चेन कवर मिलेगा। और उसके अलावा अगर इस बाइक की हम बैक टायर की बात कर लें तो इस बाइक का जो बैक टायर है वो 140/70 का बैक टायर है। इसके अंदर लगा हुआ जो है वो 140 का टायर है, जबकि इसके अंदर जो स्टॉक टायर आता है वो छोटा टायर होता है। जो ओनर है उन्होंने इसके अंदर टायर चेंज करवाया हुआ था और बड़ा टायर है इसके अंदर। उसके अलावा बाइक के आप सिलेंसर देख सकते हैं, जो इसका एग्जॉस्ट है वो भी चेंज करवाया गया है। इसका जो ओरिजिनल एग्जॉस्ट है उसका साउंड भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसका जब आप चेंज करवा लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा हो जाता है इसका साउंड। इसमें एकबॉबी का इन्होंने एग्जॉस्ट लगवाया हुआ है। और उसके अलावा इसका साउंड भी आपने सुना, साउंड भी बाइक का काफ़ी अच्छा था। तो अब चलते हैं बेनेली TNT 150i की तरफ और इस बाइक की लेंथ की बात करते हैं। तो इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो है 2080 mm। इस बाइक की अगर विड्थ की बात कर ली जाए तो 810 mm इस बाइक की विड्थ है। बाइक की जो हाइट है वो 1075 mm है।
इस बाइक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 170 mm, और अगर आप इस बाइक की सीट हाइट की बात करें तो 780 mm इस बाइक की सीट हाइट है। और इस बाइक की जो व्हील बेस है वो है 1365 mm। इस बाइक की जो ओवरऑल वेट है वो है 144 kg। अब सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के कंफर्ट लेवल की। तो कंफर्ट लेवल में इस बाइक को मैं नंबर दूंगा 10 में से 10 नंबर। वो इस वजह से क्योंकि एक तो इसका जो इंजन है वो है EFI इंजन। उसके अलावा बाइक के अंदर जो शॉक्स हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त शॉक्स हैं। बाइक के अंदर आपको फ्रंट पर इन्वर्टेड फॉक्स मिलेंगे, जो कि अभी तक जितने भी पाकिस्तान के अंदर 150cc बाइक्स हैं उनमें भी इन्वर्टेड फॉक्स नहीं है किसी भी बाइक में। और इस बाइक के अंदर आपको बैक में मोनोशॉक मिलता है, जिसकी वजह से इस बाइक के अंदर जो वाइब्रेशंस है वो काफ़ी हद तक एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं। और अगर इस बाइक की आप क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी के अंदर नो इश्यूज़। क्वालिटी बाइक की बहुत ज़बरदस्त बनाई गई है, क्योंकि ये ब्रांड एक इटालियन ब्रांड है और पाकिस्तान में इन्होंने एक अच्छा बाइक लॉन्च किया है। उसके अलावा अगर इस बाइक की हम टायर्स एंड ब्रेक्स की बात करें तो टायर्स की ग्रिप भी बहुत अच्छी है। उसके अलावा ब्रेकिंग में जैसे कि मैंने आपको बताया था कि फ्रंट पर इसके अंदर आपको डुअल पिस्टन डिस्क ब्रेक मिलेगी, जबकि रियर पर एक सिंगल पिस्टन डिस्क ब्रेक है, जिसकी वजह से बाइक की जो स्टॉपिंग पावर है वो काफ़ी ज़बरदस्त हो जाती है। अगर इस बाइक की हम सीटिंग पोस्चर की बात करें तो सीटिंग पोस्चर इसका कोई ज़्यादा एग्रेसिव टाइप नहीं है। सीटिंग पोस्चर इसका नॉर्मल कह सकते हैं आप। और अगर इस बाइक की पार्ट्स अवेलेबिलिटी की बात करें तो उसका थोड़ा बहुत इशू है, क्योंकि बनैली के जो शोरूम है वो हर जगह पर नहीं है। बनैली का शोरूम आपको लाहौर में मिलेगा और लाहौर में आपको इसके पार्ट्स आसानी से मिल जाएंगे। इवन जहाँ से आप बाइक ख़रीदते हैं जिस शोरूम से, वहाँ से भी आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा अगर आप बाइक के मैकेनिक्स की बात करें तो जाहिर सी बात है ये एक EFI इंजन है, तो मैकेनिक्स का इस बाइक के अंदर सबसे बड़ा इशू है। हर बंदा EFI इंजन को नहीं देख सकता, तो इसी वजह से मैकेनिक्स ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल काम है। उसके अलावा अगर बाइक की रोड अट्रैक्शन की बात करें तो रोड अट्रैक्शन इस बाइक की बहुत ज़बरदस्त है, क्योंकि आप इसकी लुक देख सकते हैं। इसकी जो लुक बनाई गई है वो काफ़ी अच्छी बनाई गई है। और उसके अलावा जब आप इसके अगर एग्जॉस्ट चेंज करवा लें तो इसका साउंड भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा, और रोड अट्रैक्शन इसकी वैसे ही बहुत अच्छी है और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। उसके अलावा अब लास्ट में कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस की बात। तो इस बाइक की जो अब 2020 के अंदर लेटेस्ट प्राइस चल रही है वो है 3,70,000 रुपये। तो 3,70,000 रुपये का आपको बेनेली TNT 150i मिल जाएगा। अब चलते हैं रोड प्रिंस वीगो की तरफ। तो वीगो की हम सबसे पहले कंफर्ट लेवल की बात कर लेते हैं। कंफर्ट लेवल में इस बाइक को मैं नंबर दूंगा 10 में से 8 नंबर। वो इस वजह से क्योंकि इस बाइक के अंदर जैसा भी है, लेकिन थोड़ी बहुत वाइब्रेशंस हैं बाइक के अंदर। लो रेफ पर भी और हाई रेफ पे आपको ज़्यादा वाइब्रेशंस फील होती हैं, लेकिन जो भी हैं बर्दाश्त के काबिल वाइब्रेशंस हैं इसकी। तो बिल्कुल ज़्यादा जिस तरह CG125 के अंदर आप बिल्कुल खड़क जाते हैं वैसे सीन नहीं है इसके अंदर। इसके बाद अगर इस बाइक की हम क्वालिटी की बात कर लें तो बाइक की क्वालिटी बहुत अच्छी डिज़ाइन की गई है। और उसके अलावा बाइक की जो टायर्स एंड ब्रेक्स की अगर बात कर लें तो बाइक के टायर्स भी अच्छी क्वालिटी के हैं, और ब्रेकिंग में बाइक के अंदर आपको फ्रंट पर डिस्क ब्रेक मिलती है, जिसकी वजह से बाइक के अंदर जो स्टॉपिंग पावर है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। और उसके बाद अगर बाइक के सीटिंग पोस्चर की बात कर लीजिए तो सीटिंग पोस्चर के हिसाब से बाइक के अंदर आप ना ज़्यादा झुक के बैठे होते हैं और ना ही ज़्यादा पीछे की तरफ होकर बैठे होते हैं, तो लॉन्ग ड्राइव में इतना मसला नहीं करता है बाइक। पार्ट्स अवेलेबिलिटी की अगर बात कर ली जाए तो पार्ट्स अवेलेबिलिटी का कुछ इशू है इस बाइक के अंदर, क्योंकि ये बड़ा बाइक है तो पार्ट्स अवेलेबिलिटी का इशू बन जाता है इस बाइक के अंदर। जहाँ से आपको वीगो इजीली मिल जाता है, मतलब हर जगह अवेलेबल होता है जहाँ पर जिस शहर में, वहाँ तो इसके पार्ट्स भी इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, लेकिन कुछ जगहों पे मसला हो जाता है कि पार्ट्स आपको नहीं मिलते इस बाइक के। उसके अलावा अगर आप इस बाइक के मैकेनिक्स की बात कर लें तो मैकेनिक्स की जो अवेलेबिलिटी है उसका इतना इशू नहीं है इस बाइक के अंदर। वो इस वजह से क्योंकि ये बाइक एक कार्बोरेटेड बेस्ड बाइक है, तो इसी वजह से कार्बोरेटर का काम तो कई लोग जानते हैं, तो पार्ट्स अवेलेबिलिटी का इतना इशू नहीं बनता बाइक के अंदर। और अगर आप इस बाइक की रोड अट्रैक्शन की बात कर लें तो जब आपने इस बाइक का एग्जॉस्ट चेंज करवाया हो और मॉडिफिकेशन थोड़ी बहुत ही करवाई हो तो हर बंदा इसको मोड़ मोड़ के देखता है, तो इसी वजह से रोड अट्रैक्शन इस बाइक की बहुत अच्छी है। और अगर इस बाइक की हम लास्ट में प्राइस की बात कर लें तो इस बाइक की जब आपको लेटेस्ट प्राइस मिल रही है वो है 2,05,000 रुपये। 2,05,000 रुपये का आपको 2020 के अंदर ये बाइक मिलेगा। अब लास्ट में बात कर लेते हैं कि आपको कौन सा बाइक लेना चाहिए। तो दोनों बाइक्स अपनी जगह बहुत ज़बरदस्त है, जैसे कि लेकिन जो एक मेन मसला आता है वो है प्राइस का, कि प्राइस डिफरेंस दोनों बाइक्स के अंदर बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी दोनों बाइक्स अपनी जगह काफ़ी अच्छे हैं। अब अगर प्राइस डिफरेंस की बात कर लीजिए तो वो तो काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप लेना चाहते हैं रोड प्रिंस वीगो तो बेशक लें, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा बाइक है। अगर आप एक बजट में बाइक लेना चाहते हैं तो वीगो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
क्योंकि अगर आपको स्पीड चाहिए तो वो भी इस बाइक के अंदर आपको मिलेगी। स्पीड इस बाइक के अंदर आपको मिल जाएगी। इस बाइक का आप अगर आप रोड डायरेक्शन की बात करते हैं तो वो भी आपको इस बाइक के अंदर मिलेगा। स्टाइल आपको इस बाइक के अंदर मिलेगा। कंफर्ट भी आपको इस बाइक के अंदर मिलेगी। इसके अलावा अगर बेनेली की बात कर ली जाए तो जो लोग बेनेली लेना चाहते हैं तो अगर तो उनके बजट में ही आता है बेनेली तो वो लाजमी ले लें, क्योंकि वो एक EFI बाइक है, सबसे बड़ा बेनिफिट है। दूसरा उसकी पेट्रोल एवरेज, वीगो की पेट्रोल एवरेज मैक्सिमम 35 है, जबकि जो बेनेली है उसकी आपको पेट्रोल एवरेज मिलेगी 40 to 45, कई लोगों को 50 भी दे देती है एवरेज, क्योंकि वो EFI बाइक है। और दूसरी बात कि उस बाइक का जो आपको स्टाइल मिलेगा वो इस बाइक का स्टाइल नहीं है उस जैसा, और उस बाइक की राइड इस जैसी राइड उस बाइक की नहीं है। इसी वजह से उस बाइक की प्राइस भी काफ़ी हाई है, लेकिन इतनी हाई नहीं होना चाहिए थी। बहरहाल जो बंदा अफोर्ड कर सकता है बेनेली TNT वो बेनेली TNT ज़रूर ले, और जो अफोर्ड नहीं कर सकता तो उसके लिए ये बाइक बेस्ट रहेगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह हाफिज़।